बड़ी खबर आ रही है पत्ना हाई कोट से जातिये जंगन्ना कोले का दूसरी बार बिहार सरकार को जटका लगा है आपको बता दे कि 4 माई को पत्ना हाई कोट ने जातिये जंगन्ना पर ततकाल परभाव से रोक लगा दिया था और उसके बाद राज सरकार के द्वारा इस मामले की जल सुनवाई क्योंकि पहले जो डेट है वो तीन जुलाई दिया गया था जल सुनवाई करने की अपील की गई थी और इस मांग को भी हाई कोट ने खारिज कर दिया है आपको बता दे कि बिहार में जातिय जनगन्ना का द इस पर सुनवाई की जा है और हाई कोट ने सुनवाई करने के बाद चार मई को बिहार में चल रहे जातिय जनगन्ना पर रोक लगा दिया हाई कोट ने अपने तर्क में कहा जवाब में जज्जमेंट में कहा कि ये एक जनगन्ना का कार है और जनगन्ना केंद सरकार के जिम और इसके बाद राज सरकार ने तीन जुलाई जो अगली जो डेट रखी गई थी इसको सुनवाई को लेकर जल्द कराने के लिए एक याचका दार किया था और इस याचका पर 9 माई को डेट रखा गया था कि यानि कि आज जो है इस पर सुनवाई होगी और हाइपोट ने माम सुनने के बाद इस याचका को खारिज कर दिया यानि अब क्लियर हो गया है कि अगला सुनवाई 3 जुलाई को हो पाएगा यानि कि जातिये जंगन्ना अब ठंडे बस्ते में जा रहा है और सबसे बड़ी बात आपको हम बता दे कि हाई कोट ने इसे मान लिया है ये एक सें कि नरो का मामला है जिसको लेकर भी जातिये जंगन्ना पर प्रस्न उठे थे और याचका दैर हुई थी तो आपकों बता दे कि पतना हाई कोट ने राज्य सरकार के सबसे महत्वकांची योजना जातिगत जंगन्ना आर्थिक सर्वे पर स्ततकाल सुनवाई करने से रोक उसके द्वारा ही 3 जुलाई का डेट दिया गया है तो आपको बता दे कि जातिगत जंगन्ना को लेकर सरकार को लगातार जटके पर जटके लग रहे हैं पहले सुप्रीम कोट ने हाई कोट को निर्देशित किया और हाई कोट ने विहार में चल रही जातिगत जंगन्ना ज उसे संजा कर रखा जाए और किसी भी रिपोर्ट को आउट न किया जाए यानि कि को जो भी अभी गन्ना हुआ है उसके किसी भी रिपोर्ट को साविजनिक न किया जाए उसे बचा कर रखा जाए लेकिन जातिगत जंगन्ना पर ततकाल परभाव से रोक लगा दी जाए और याचका दार किया गया कि जल सुनुवाई किया जा है ताकि जल से जल जाती है जनगन्ना का ये कारे बियार में पुरा हो सके आदा काम लगवा हो चुका है आदा बचा हुआ है लेकिन हाई कोट ने साफ इंकार कर दिया है याचिका पर सुनवाई करने को लेकर और तीन जुलाई को ही मामले में आगे की सुनवाई होगी तो आपको उता दे कि पटना हाई कोट ने रोक लगा दिया है बिहार में चल रह बेजय को एकले हो एक दागय है तटनि